नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल पर। आज के वीडियो में हम बात करेंगे घर पर खांसी से राहत पाने के 3 आसान तरीकों के बारे में। पहला तरीका है, 1 कप गर्म पानी में एक छोटी सी चम्मच शहद मिलाएं और इसे पीने से गले की खराश में राहत मिलती है। दूसरा तरीका है, एक छोटा सा टुकड़ा अदरक को काटकर उसका रस निकालें और इसमें 1 चम्मच शहद मिलाकर पीने से खांसी में आराम मिलता है। तीसरा तरीका है, तुलसी के पत्तों को 1 कप पानी में उबालकर उसकी चाय बनाएं और इसे पीने से खांसी और जुकाम में आराम मिलता है। तो दोस्तों, ये थे कुछ आसान घरेलू उपाय जो आपको खांसी से राहत प्रदान कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आप हमारे नए वीडियो से अपडेट रहें। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।